मैं हूं अनु, आप देख रहे हैं अनूज रेसिपी। फ्रेंड्स, आज हम लोग वेज मंचूरियन बनाएंगे और बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल होटल जैसी मंचूरियन बना करके हम तैयार करेंगे बहुत ही आसान तरीके से। और अगर फ्रेंड्स आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए, रेसिपी पसंद आए, तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वेज मंचूरियन बनाना। मंचूरियन बनाने के लिए हम एक बोल में ग्रेटेड कैरेट लेंगे, यानी कि मैंने कद्दूकस की हुई गाजर ली है, दो गाजर को कद्दूकस करके ले लिया है। थोड़ी सी पत्ता गोभी ली है मैंने कद्दूकस करके। इसके बाद मैंने शिमला मिर्च ली है, उसको भी मैंने कद्दूकस कर लिया है, एक शिमला मिर्च ली है। और थोड़े से प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक काट करके ले लिया है। इन चारों सब्जियों को हम एक बोल में मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। आप चाहें तो इसमें ग्रीन चिली भी ऐड कर सकते हैं, या फिर आप जो हरा प्याज होता है वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। सभी चीज़ों को, सारी सब्जियों को हम एक साथ मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। इसके बाद में हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें, लेकिन जो बाद में हम ग्रेवी बनाएंगे उसमें भी हम नमक ऐड करेंगे। इसके बाद 1 टीस्पून मैंने इसमें ब्लैक पेपर यूज़ किया है, यानी काली मिर्च मैंने इसमें डाली है। इसके बाद में हम इसमें 2 छोटे चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे। सॉरी, 2 बड़े चम्मच हम कॉर्नफ्लावर इसमें डाल रहे हैं और 2 बड़े चम्मच ही इसमें हम ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि मैदा डालेंगे। इसके बाद हम इन चीज़ों को मिक्स करेंगे और इनकी बॉल बना करके देखेंगे। अगर इसकी बॉल अच्छे से बन जाती है तो हम इसमें फिर मैदा और कॉर्नफ्लावर और ऐड नहीं करेंगे, और अगर हमें लगता है कि इसमें बॉल ठीक से नहीं बन पा रही है तो फिर हम इसमें मैदा और कॉर्नफ्लावर और ऐड करेंगे, लेकिन सिर्फ उतनी ही ऐड करें जितनी की बॉल बन जाए। बॉल इजीली बन रही हैं तो हम इसमें से सारी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। देखिए, इसी तरह से स्क्वीज करते हुए हम सारी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमने ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल को हमें मीडियम हीट पर ही गरम करना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर भी नहीं, बहुत ज़्यादा लो भी नहीं। और अब हम इसमें अपनी मंचूरियन बॉल्स को डाल करके फ्राई कर लेंगे। धीरे धीरे करके हम अपनी बॉल्स डालेंगे। एक बॉल डालकर हमने देख लिया है कि ये फट नहीं रही है। बॉल्स डाल करके हम मीडियम फ्लेम पर इनको फ्राई करेंगे अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक। बहुत ज़्यादा कम गैस पर इनको फ्राई ना करें, नहीं तो जो सब्जियां हैं वो तेल पी लेंगी, फिर उनका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो मीडियम फ्लेम पर हम इनको अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, इनका कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं और इसी तरह से सेम इसी तरीके से हम बाकी भी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से इनको हम निचोड़ लेंगे, यानी कि जो एक्स्ट्रा तेल इनमें अंदर चला जाता है वो निकाल देंगे। और सेम इसी तरीके से हम बाकी की बॉल्स भी बना करके तैयार करेंगे। अगर आप ऑयल फ्री खाना चाहते हैं तो आप इनको ओवन में बेक भी कर सकते हैं बॉल्स को, उसके बाद मंचूरियन बना करके तैयार कर सकते हैं। अब इसके बाद उसी कढ़ाई में मैंने 1 छोटा चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल गर्म ही है पहले से ही। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा मैंने कटा हुआ प्याज लिया है, यानी बारीक काट करके ले लिया था मैंने प्याज को, वो इसमें डाल देंगे। और बहुत थोड़ा सा हमें इसको सौते करना है, यानी कि इसका जो कच्चापन है वो ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट नहीं करना है, बस हल्का सा इसको हम सौते कर लेंगे। इसलिए हमने सिर्फ 1 चम्मच ऑयल लिया है, बहुत ज़्यादा ऑयल इसमें यूज़ नहीं किया है। इसके बाद में हमने एक कटी हुई शिमला मिर्च ली है, बारीक काट करके ले लिया है, इसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे और दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से सौते कर लेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा इनको सौते नहीं करना है, हमें एकदम सॉफ्ट नहीं बनाना है। ये देखिए, ये सौते हो गई हैं। 2 से 3 मिनट के लिए हमने इनको अच्छे से सौते कर दिया है। इसके बाद में हम इसमें 1 छोटा चम्मच इसमें रेड चिली सॉस डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा चिली सॉस में इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि बच्चों के लिए बना रही हूँ। और 1 छोटा चम्मच ही मैंने इसमें ग्रीन चिली सॉस ऐड किया है। आप चाहें तो इनकी मात्रा थोड़ी बढ़ा सकते हैं, अगर आप खुद के लिए बना रहे हैं। मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए मैंने ग्रीन चिली भी ऐड नहीं की है। आप चाहें तो प्याज और शिमला मिर्च के साथ ग्रीन चिली भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में 1 छोटा चम्मच जितना ही मैंने इसमें सोया सॉस ऐड किया है। ज़्यादा आप बिल्कुल भी ऐड ना करें, नहीं तो इसका कलर जो है वो रेड नहीं आएगा, बिल्कुल ब्लैक ब्लैक हो जाएगा। इसके बाद में 1 छोटा चम्मच जितना ही मैंने इसमें विनेगर यानी कि सिरका डाला है। इन चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे। और 2 बड़े चम्मच भर करके मैंने इसमें टोमेटो केचप डाला है। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, थोड़ा खट्टा मीठा तीखा बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इस चीज़ों को मिक्स कर देंगे और जो सॉसेज हैं उनको अच्छी तरह से हम भुनने देंगे। तो जो फ्लेम है वो मैंने मीडियम टू हाई की हुई है।
सभी चीज़ों को मिक्स करके हम 2 से 3 मिनट के लिए जो सॉसेस है उनको अच्छी तरह से भुनने देंगे, ताकि जो सॉसेस का फ्लेवर है वो बहुत अच्छे से निकल के आए। इसके बाद में हम इसमें सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर ऐड करेंगे। थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ी सी ब्लैक पेपर इसमें और डाल रही हूँ, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें ऐड कर दीजिएगा। इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे एक बार। ये देखिए कितने अच्छे से ये भुन रही हैं और कितना अच्छा कलर इनका निकल के आया है, कितना प्यारा लग रहा है इसका कलर। इसके बाद में जो सब्जियां हमने ली थी, जिसकी हमने बॉल्स बनाई थी, उसका जो पानी नीचे निकल के आ गया था उसको हम फेंकेंगे नहीं, उसको अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसमें डाल देंगे। क्योंकि इसमें कॉर्नफ्लोर और मैदा पहले से ही है, तो इसलिए हमें अलग से कॉर्नफ्लोर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जो बॉल्स का पानी बच गया था वो हमने इसमें डाल दिया है। और इसके अलावा हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। अगर आपको लगता है कि आप सिर्फ ड्राई मंचूरियन बनाना चाहते हैं, 2 बड़े चम्मच पानी मैंने इसमें और डाला है। अगर आपको लगता है कि आप ड्राई मंचूरियन बनाना चाहते हैं तो इसमें पानी ऐड ना करें और सिर्फ उसी स्टेज पर आप इस सॉसेस को पकाने के बाद में मंचूरियन बॉल्स को डाल दें। लेकिन अगर आपको ग्रेवी बनानी है तो आपको इस तरह से पानी डालकर इसको 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल करना होगा। सिर्फ 1 से 2 मिनट के लिए इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे, ताकि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। इसके बाद में हम इसमें बॉल्स ऐड कर देंगे, क्योंकि हम ग्रेवी वाली मंचूरियन बना रहे हैं। और मंचूरियन को ग्रेवी के साथ मिक्स कर देंगे और गैस को हम ऑफ कर देंगे बिल्कुल। ये देखिए हमने कॉर्नफ्लावर अलग से ऐड नहीं किया था, लेकिन उसके बाद भी कितनी अच्छी ग्रेवी बनी है हमारी, बिल्कुल गाढ़ी ग्रेवी बनी है। हम इसको निकाल लेंगे और सर्व करेंगे गर्मा गर्म। ये देखिए हमारी मंचूरियन बनकर के तैयार हो गई है, कितनी अच्छी लग रही है। इसके बाद में मैं इसको ऊपर से कटी हुई शिमला मिर्च से गार्निश कर रही हूँ। आप चाहें तो जो ग्रीन अनियन होता है, हरा प्याज, उससे भी इसको गार्निश कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और एक बार इसको ट्राई करके मुझे ज़रूर बताइएगा अपने एक्सपीरियंस कि आपको ये कैसी लगी। और बिल्कुल होटल जैसा इसका टेस्ट आएगा फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा यम्मी, एकदम टेम्पटिंग लगेगी। तो फ्रेंड्स फिर से मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और तब तक के लिए बाय, थैंक यू।